आप लोगों को बोल बोल के थक गया हूँ भाई, हाथ जोड़ रहा हूँ, मत करो ऐसा काम भाई। देख सकते हैं कि रीस्टार्ट प्रॉब्लम, बैटरी का रजिस्टर शॉर्ट कर दिया। अरे भाई ये सब मॉडल में थोड़ी यार रजिस्टर का प्रॉब्लम होता है, आप शॉर्ट कर रहे हो। ऊपर से किसी ने इसके ऊपर सीपीयू में हीट मारते मारते इसको डेड भी कर दिया। अब ये फ़ोन भाई हमारे पास आए भाई लेकर के, बोले ऐसी ऐसी कंडीशन। अब इसके अंदर जो बैटरी दोस्तों वो तो देखते हैं बात चालू होने के बाद चलती कि नहीं चलती, और जिसका सीपीयू का प्रॉब्लम है वापस से निकाल करके मेरे को अच्छी तरीके से क्लीन करके फिर इसे करना पड़ेगा। और एक तो इतने मतलब टेक्नीशियन लोग हो गए हैं भाई, इतना घटिया फ्लक्स यूज़ करते हैं कि पूरा बोर्ड की ना वाट लगा करके रख देते हैं। अरे भाई अगर आप लोग फ्लक्स यूज़ करते हो ना तो थोड़ा अच्छे से यूज़ करो भाई, हम लोग को भी साफ़ करने में और बोर्ड की भी मतलब कंडीशन वीक हो जाती है। इस चीज़ का भाई ध्यान रखो जो भी काम करते हो। तो अभी इसके अंदर हमने अच्छी तरीके से निकाला और मदरबोर्ड को पहले अल्ट्रासोनिक में रख करके क्लीन किया था। क्लीन करने के बाद अच्छी तरीके से रिमूव करके फिर इसके बाद इंस्टॉल करेंगे, और इंस्टॉल करने के बाद फिर हम इसको चेक करेंगे। तो देख सकते हैं कि हमारा सेट जो है दोस्तों वो ऑन हो चुका है। तो भाई